बढ़िया लग रही है ना ये। बच्चे बिल्ली के हैं। जहाँ मैं रहता हूँ ना वहाँ पर 3 बच्चे हैं बिल्ली के। बिल्ली तो है नहीं अभी यहाँ पर। तो बच्चे हैं ना ये टॉर्च से है ना, कितने शानदार आँखें चमक रही हैं इनकी। शानदार मतलब। भाग गए उधर। आँखें देखो इनकी आँखें, नाक में उछल रहे हैं। वापस आ गए इनके मतलब यहाँ रहते हैं। अब आएंगे इधर। एक आएगा मेरे पास, मेरे आगे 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 आजा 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 आजा। अभी क्या करते हैं, कीड़े हैं ना, इनको पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अभी पकड़ेगा। मेरे पास आ गया, बिल्कुल आ गया मेरे पास। ये देखो, ये आ गया बिल्कुल कीड़ा पकड़ने के चक्कर में। ये आता बार बार मेरे पास। देखो इधर देखो, नहीं पकड़ में आता है इसके। बिल्कुल मेरे पास ही आ जाएगा ये। अब भाग गया वापस। क्या गया, बिल्कुल मेरे पास आ गया। देखो देखो बिल्कुल मेरे पास। पकड़ने की कोशिश नहीं करूँगा लेकिन मैं इसको समझ नहीं आ रहा। मतलब इसको मैं दिख रहा ही नहीं हूँ। मैं इसलिए नहीं दिख रहा इसको क्योंकि ये ना, जो टॉर्च जाती है ना इसकी आँखों में, इसको कुछ दिखाई नहीं देता। फिर मैं इसे पकड़ भी सकता हूँ लेकिन फिर भाग जाएगा ना मेरे से के। अब वो वापस भाग गया है। टाइम है, नीचे लाइट गई थी तो 9:30 बजे आ गया मैं यहाँ पर। देखो आँखें देखो, नागमणि की तरह चमक रही है इसकी। ये भाग गया उधर। उधर जाने की कोशिश करोगे? फिर उधर जाता हूँ, एक जगह हो जाए फिर मैं उधर जाता हूँ। फिर आते हैं कि इसके उधर ही जाता हूँ मैं डायरेक्ट। मैं यहाँ बैठ जाता हूँ। इसके घर के इधर ही आ गया मैं बिल्कुल। आ गया निकल के। ओहो ओहो, आजा आजा। एक किधर गया, इधर ही दुबक गया हो तो एक। आँखें शानदार लगती है, चमकती है जो। इसको मेन नहीं दिखाई दे रहा, इसको सिर्फ लाइट ही दिखाई दे रही है इसकी, टॉर्च। आएगा ये तो कीड़े उड़ने वाले आ जाए ना यहाँ पर, अपने आप आ जाएगा। ये इधर आने में घबरा रहा है शायद, उधर ही जाना पड़ेगा। आ गया इसको लेके। ये सोच रहा है ये क्या है। उधर है एकदम, एक यहीं है, 2 उधर गए। ये आ गया। ये शरारती, वो तो दुबक जाता है बेचारा। चल उछल गया, देखो उधर तेरी। सोच रहे कौन है। मैं उधर जाता हूँ वापस, जब पहले गया था ना वहाँ पर जाता हूँ। एक तो यहाँ दुबक रहा होगा, एक तो इसके लिए रोटी भी ला रखी है मैंने यहाँ पर, वैसे तो कोई दिक्कत नहीं। एक ये रहा इधर, एक वो रहा। आँखों से पता चल गया इनका तीनों का। चल ठीक है, चले ये रहा।
ले ले ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा ये रहा। रुक गया एक बार देख लेता हूँ अगर आते हैं तो यहाँ पर कीड़े नहीं आ रहे ना अभी। तीनों यही है। एक और आ गया। तीनों मानिए ये भी। बाय बाय।